भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? मोर है। आप सभी जानते हैं मोर है। तो आज हम मोर के ऊपर ही निबंध लिखना सीखेंगे। ओके, तो यहाँ पर कुछ संकेत बिंदु दे रखे हैं, जैसे कि मोर, राष्ट्रीय पक्षी, सुंदरता, पंख, चमकीले, कलगी, नाचना, किसान, मित्र, सुरक्षा। तो ये कुछ संकेत बिंदु हैं। इनसे हमें क्या करना है, हमें इससे एक निबंध तैयार करना है। ओके, तो स्टार्ट करेंगे हम लोग किस तरीके से हमें निबंध बनाना है, लिखना है। साथ साथ इसको आप कॉपी में भी नोट डाउन कर सकते हो। ओके, तो स्टार्ट करना है आपको यहाँ से। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। मोर की सुंदरता अनुपम होती है। मोर की सुंदरता कैसी होती है? अनुपम होती है, जो सबका मन मोह लेती है। ठीक है, बहुत सुंदर होता है मोर, सबको अच्छा लगता है। उसकी गर्दन नीले रंग की होती है। आप इसको पॉइंट वाइज भी लिख सकते हैं, 1 2 3 करके। ओके, मोर के पंख बहुत ही चमकीले होते हैं। उन पर चमकदार चांद बने होते हैं। मोर के सिर पर एक कलगी होती है। जब आकाश में काले बादल उमड़ते हैं तब क्या होता है? तब तो उन्हें देखकर मोर नाचने लगता है। ठीक है, काले बादल जब उमड़ते हैं आसमान पे तो मोर क्या करने लगता है? नाचने लगता है। नेक्स्ट है, मोर नाचते समय अपने पंख फैला लेता है। मोर किसान का मित्र होता है, क्योंकि वह खेतों के कीड़े मकोड़े को खा जाता है। ठीक है, तो जो मोर है हमारा वो किसानों का मित्र होता है, क्योंकि खेतों के जितने भी कीड़े मकोड़े होते हैं वो खा जाता है। भारत सरकार ने मोर के शिकार पर पाबंदी लगाकर उन्हें सुरक्षा प्रदान की है। तो जो भारत सरकार है हमारी, उन्होंने क्या कर रखा है कि मोर पर जो शिकार करते हैं उन पर पाबंदी लगा रखी है, ताकि उनका शोषण ना हो पाए, उन्हें उनका कोई शिकार ना कर पाए, ना ही उनको बेच पाए। ठीक है, तो अच्छा किया है सरकार ने। आप इसमें और भी एक्स्ट्रा पॉइंट भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ, आप उसको नोट डाउन कर सकते हैं। भारत में मोर हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, वृंदावन और तमिलनाडु में ज़्यादा पाए जाते हैं। ओके, ये पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं। और एक और ऐड कर सकते हैं, मोर दुनिया भर में उड़ने वाले विशाल पक्षियों में से एक है। ओके, एंड नेक्स्ट है, नर मोर की लंबाई उसकी पूंछ सहित लगभग 5.5 फीट तक होती है। तो जो मोर है उसकी जो पूंछ होती है वो 5.5 फीट तक लंबी होती है। आप ये 3 मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट बताए हैं, आप इसको ऐड कर सकते हैं इसमें। एंड यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब अवश्य करें, क्योंकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन और जो भी मेरी आने वाली वीडियो होगी तभी आपको मिल पाएगी, यदि आप सब्सक्राइब करेंगे चैनल को। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।